हेलो गाइस, आज हम इस वीडियो में महुआ के बारे में जानेंगे। अक्सर हम अपने आसपास मौजूद कुदरती चीज़ों के फ़ायदों के बारे में अनजान रहने के कारण उनका सही फ़ायदा नहीं ले पाते हैं। ऐसी ही एक चीज़ है महुआ, जिसे अलग अलग जगहों पर अलग अलग नाम से जाना जाता है। महुआ में प्रचुर मात्रा में विटामिन होती है। इसमें फैट, विटामिन सी, प्रोटीन, आयरन, कैल्शियम, फास्फोरस, कार्बोहाइड्रेट से भरपूर होता है। एक्जिमा एक आम समस्या है। इसके चपेट में ज़्यादातर लोग कभी न कभी आ ही जाते हैं। इससे छुटकारा पाने के लिए महुआ की पत्तियों का तिल के तेल के साथ लेप तैयार करें और इसे गर्म करके संक्रमित जगह पर लगाएं। जल्द ही आराम मिलेगा। सिर दर्द और आंखों की जलन जैसी समस्याओं से छुटकारा पाने के लिए महुआ के फूलों के ताज़ा रस को नाक में डालने से फ़ायदा मिलता है। नसों की कमजोरी और न्यूरोमस्कुलर सिस्टम की अगर आपको सूखी खांसी हुई है तो महुआ के फूलों का रस बनाएं और इसे सुबह शाम 2-2 चम्मच पिए। जल्द ही आराम मिल जाएगा। आशा है हमारा चैनल आपकी फैमिली को स्वस्थ रखने के लिए यूजफुल होगा। सो गाइस, अगर ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर करें और कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट बॉक्स में लिखें। थैंक्स फॉर वॉचिंग। बाय बाय।